हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निशु किचन में आप सभी का स्वागत है। आज का रेसिपी है गोलगप्पे कैसे बनाते हैं। गोलगप्पे बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है, चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने लिए हैं 1 कप सूजी, और यहाँ पे लिए हैं आधा कप मैदा, और गुनगुने पानी से इसको गूँथ लेंगे। यहाँ पर हमने गुनगुना पानी गैस पे चढ़ा दिए हैं गुनगुना होने के लिए, देख लीजिए। अब इसे मिलाएंगे, देखिए इस तरीके से मिला लेना है अच्छे से। और थोड़ा थोड़ा करके पानी इसमें डालेंगे। हमने आटे को इस तरीके से साना है, थोड़ा और इसे गूँथेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के। हमने गोलगप्पे के आटे को गूँथ लिया है, इसे ना ज़्यादा टाइट किया है और नहीं ज़्यादा इसे ये गीला किया है। और 15 से 20 मिनट के लिए ढक करके इसे रख लेंगे। 20 मिनट हो चुके हैं। अब इसे छोटी छोटी लड्डू जैसे निकालने में लोई बना लेंगे। इतने छोटे छोटे हमने इतने छोटे छोटे लोई बना लिए हैं, और इस पे मैदा थोड़ा सा उड़ा देंगे, ऐसे कर देंगे। ये हो चुकी है। यहाँ पे देखिए हमने आटा की बोरी लिए हैं, इसे काट लिए हैं बीच से, और इसी को बेल के रखेंगे। ना ज़्यादा पतला करेंगे और नहीं ज़्यादा मोटा करेंगे। फिर काट लेंगे गिलास से। इस तरीके से रख देंगे। ये हमने गोलगप्पे बेल लिए हैं, इसे 15 से 20 मिनट तक सूखने के लिए छोड़ देंगे। ऊपर जब तक सूखे नहीं, इसी तरह से इसे रहने देंगे। ये देखिए पूरी ड्राई हो चुकी है। ये देखिए सबसे खास बात ये है गोलगप्पे में, ये सूखी वाली जो परत है इसे तेल में ऊपर की तरफ रहेगी, और गीली वाली जो है तेल में नीचे की तरफ रहेगी। ये देखिए ये सूखी वाली परत हमने इसे उठाया, इस तरीके से हमने उठाया, ऐसे तेल में इसी तरह से जाएगी। ये देखिए कढ़ाई में हमने तेल डाले हैं। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म करना है, तभी गोलगप्पे फूलेंगे। तेल गर्म हो चुके हैं, देख लीजिए। ये देखिए गीली वाली परत ऊपर है और सूखी वाली परत नीचे की तरफ है। तो गीली वाली परत जो गीली वाली है उसे नीचे की तरफ होना चाहिए तेल में, इस तरीके से। ये देखिए गोलगप्पे कितने अच्छे फूल गए हैं। ऐसे फूले ना, और गैस को हाई रखेंगे। ये देखिए गोलगप्पे से खटखट का आवाज़ आ रहा है, कितने अच्छे फूले हुए हैं। ये देखिए कितने अच्छे गोलगप्पे तैयार हुए हैं, खटखट कर रहा है।
अच्छे से बने हैं। अगर ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।